everyone, hi, I welcome you all to our channel that is Class Apart. I'm Anupriya, your social science educator, and here we are going to discuss one of the most important chapters for the students of class 9th year of economics, that is the story of Village Palampur, the first chapter of economics itself. So bacha log, agar abhi tak aap logon ne Unacademy ka app nahi install kiya to fatafat install karo, deri kis baat ki hai. So you guys can ace with your school preparation using Unacademy Plus, aur yahan par aapko flat 10% off mil jayega using my code, that is APRI10. So please do not forget to use my code. This is my Chodu Sa introduction. I'm Anupriya, your social science educator. I've completed my post graduation in modern history from Miranda House Tell University. Mentor almost 10,000 students, have more than 3 years of experience in online teaching, and I have co-authored 2 books on the subject history for classes 9th and 10th. Now here students, we have certain amazing features of Unacademy. उसमें सबसे amazing feature है bugs bounty का, where you guys have an opportunity to report any inappropriate content if you find across Unacademy platform. Description में आपके पास form link है, you guys can fill up that. और आपके लिए for the students of class 9, we have a revision batch जो कि आपका launch हो चुका है plus pay. Please do not forget to enroll yourselves and subscription लेना मत भूलना. 14th of September से शुरू हो चुका है math, social science और English के लिए. We have Arshdeep ma'am, we have Shweta ma'am and Amrinder sir, जो आपको ये सब्जेक्ट्स एकदम टर्म 1 के लिए अलग लेवल पे तैयार करवाने वाले हैं. उसके अलावा आपका एक फोकस बैच शुरू हो रहा है, 20th सितंबर से ऑलरेडी शुरू हो चुका है. वी हैव दीपाक्षी मैम, वी हैव भावना मैम एंड वी हैव संतोष सर, जो कि यहां पर क्लास 9 के इन अपकमिंग बैचेस में आपको पढ़ा रहे हैं. बैचेस लॉन्च हो चुके हैं और आपको बस ज्वाइन करना है. क्लास 10 के लिए आपके ये बैचेस हैं. आप अपने फ्रेंड्स को जरूर बता सकते हो, सीनियर्स को जरूर बता सकते हो. नाउ दिस इज समथिंग, ये आपके लिए बोनांजा ऑफर है बच्चा लोग. प्लीज डू नॉट फॉरगेट टू टेक दिस ऑफर. दिस इज द स्पेशल प्राइस ऑफर प्लस और आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के लिए. अगर आप 9 मंथ्स का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो आपको 15% डिस्काउंट मिल जाएगा. अगर आप 12+ मंथ्स का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो आपको 20% डिस्काउंट मिल जाएगा. दिस इज एन ऑफर दैट इज वैलिड फॉर CBSE एंड फाउंडेशन कोर्सेज. सो आई रियली डोंट वॉन्ट एनी वन टू मिस दिस. सो प्लीज गो एंड the subscription and use my code APRI10. कंठस्थ याद कर लेना ताकि यहाँ पर सारे बच्चे subscription ले सके. ओके, अभी यहाँ पर अगर हम subscription के features की बात करते हैं, आप सभी बच्चों को बताना चाहिए that एक common platform है जहाँ पर super amazing educators आपके लिए amazing courses launch करते हैं. batch course आप कोई भी join कर सकते हो. extensive coverage होता है syllabus का, regular doubt solving sessions है, mentorship और guidance है, study material आपको मिलेगा, practice test, live से series आप यहाँ पर दे सकते हो. यहाँ पर आपको बस ध्यान में रखना है pricing के बारे में, जिसके बारे में आप अपने parents से बात कर सकते हो. My code is APRI10, जिसे आपको flat 10% off मिल जाएगा. अगर आप 12 months का subscription लेते हो, 1125 rupees per month. Total cost आपका 13,500 after discount. जब हम iconic subscription की बात करते हैं बच्चों लोग, तो plus के तो सारे features हैं ही. उसके अलावा personal mentor जो कि आपको हमेशा मिलेंगे 24/7 आपको guide करने के लिए. Live dot solution मिलेगा सभी questions का, right? Weekly report मिलेगा. Parents यहाँ पर mentor से connect कर सकते हैं. And study planner भी सारे बच्चों को मिलेगा. यहाँ पर भी आपका code वही होएगा APRI10. This is my code जो कि आप use कर सकते हो. अगर आपको 12 months का लेना है तो 2100 per month आपको pay करना पड़ेगा. 25,200 आपका total cost है, ठीक है? यहाँ पर आप 12 महीने से ज़्यादा का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो आप पार्ट्स में पे कर सकते हो. अनअकैडमिक स्पॉट से आप बात कर सकते हो. और कोड यहाँ पर मत भूलना, दैट इज दी डमी कोड. यहाँ पर आपका एक्चुअल कोड है APRI10, राइट? जीरो कॉस्ट EMI पे आराम से आप मजामा पेमेंट कर सकते हो. स्पेशल क्लासेस की जब हम बात करते हैं बच्चों, दैट इज फ्री ऑफ कॉस्ट. रियल टाइम इंटरेक्शन होता है चैट और इमोजीज के साथ. आप यहाँ पर क्वेश्चन टैब में क्वेश्चन पूछ सकते हो. पोलिंग सेशन होता है जिसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हो. फॉलो मी ऑन अनअकैडमी ताकि आप कोई भी स्पेशल क्लास यहाँ पर मिस ना करो. यहाँ पर आपका नेक्स्ट कॉम्बैट, दैट इज फ्री ऑफ कॉस्ट. डिस्क्रिप्शन में अगेन आपके पास लिंक है, आप बस मेरा कोड यूज कर सकते हो. एनरोल करो फ्री ऑफ कॉस्ट और यहाँ पर टर्म 1 की तैयारी मत जमा कर लो. 26 सितंबर को आपका टेस्ट होने वाला है 11 AM पे. लेट्स क्रैक इट गाइस. 30 क्वेश्चंस होंगे, 45 मिनट्स आपको मिलेगा. टेस्ट हिंदी और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है. आपको स्कॉलरशिप मिलता है, उसके अलावा आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलता है सब्सक्रिप्शन पे इफ यू गाइस आर गेटिंग गुड रैंक्स हियर. आप एनरोल करने के लिए मेरा कोड यूज कर सकते हैं APRI10. कोड को कंठस्थ याद कर लेना, कभी मत भूलना, ठीक है? Now students, let's talk about this amazing and one of the most important chapters जो कि आपके term 1 में भी आ रहा है. This is the chapter known as Story of Village Palampur. Now let me tell you the important points that we are going to cover in this chapter. जैसे कि आप यहाँ पर नाम ही से समझ जा रहे हो that हम एक village के बारे में बात कर रहे हैं. Now this village is an example. एक आपके लिए एक imaginary village का example लिया गया है in the NCERT book here itself. And we are going to understand that what are the important activities that are being, you know, practiced
exist in any particular village. Isko hum villages in India se compare karenge and we will try to understand about the farming activities and the non-farming activities that are performed in any village in the country. So yahan par example village Palampur ka lena hai aur isme hum farming activities ke bare mein samjhenge kya kya pareshaniyan hoti hai, kya kya advantages aur disadvantages hai. Fir hum non-farming activities ke bare mein padhenge. We will try to understand that what are certain advantages and disadvantages aur inko kaun practice karta hai. इंडिया में कहां कहां पे आपको ये फार्मिंग एक्टिविटीज सबसे ज्यादा करने को मिलेगा. ग्रीन रेवोल्यूशन के बारे में पढ़ेंगे. वी आर गोइंग टू लर्न अ लॉट ऑफ थिंग्स इन द चैप्टर, राइट? सो यू हैव गॉट अ ग्लिम्स ऑफ व्हाट आर द इंपॉर्टेंट टॉपिक्स दैट वी आर गोइंग टू कवर. लेट्स नाउ ट्राई टू अंडरस्टैंड अबाउट दिस विलेज पालमपुर. सो इस चैप्टर के इंट्रोडक्शन में यू विल फाइंड दैट काफी अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है कि अपना जो विलेज पालमपुर है ये कैसा विलेज है. Definitely imaginary village है, but आप बच्चों ने पालमपुर village के बारे में सुना है. बहुत सारे बच्चे कहेंगे मैम उत्तर प्रदेश में सुना है, मैम हिमाचल प्रदेश में सुना है. सो डेफिनेटली बहुत सारे विलेजेस से विलेज पालमपुर की स्टोरी आपको रिजेंबल होगी, राइट? सो व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट पालमपुर वी सी दैट इट इज अ वेल कनेक्टेड विलेज विद नेबरिंग विलेजेस अराउंड इट. तो यहाँ पर आपका सबसे नियरेस्ट विलेज जो एक विग विलेज है जिसका नाम है रायगंज, दैट इज 3 किलोमीटर्स अवे फ्रॉम पालमपुर. तो यहाँ पर ये पॉइंट आपको नहीं भूलना है. अगेन अगर किसी भी विलेज की बात करते हैं, अगर आप इंडिया में कभी भी लेट्स से आप अपने दादी घर कभी गए हो सकता है कि आपके एंसेस्टर्स विलेजेस में रहते होंगे. तो अगर कभी आपको मौका मिला है घूमने का या फिर आगे जाके कभी मौका मिलेगा, प्लीज गो एंड ट्राई टू इवैल्यूएट दीज थिंग्स जो आप इस चैप्टर में पढ़ने वाले हो. तो अगर आप किसी भी विलेज में जाते हो तो व्हाट आर सर्टेन थिंग्स दैट यू आर ऑब्जर्विंग देयर. वहां पे आपको पक्का हाउसेस एंड कच्चा हाउसेस दिखेंगे, आपको छोटे छोटे दुकान दिख सकते हैं, वहां पर आपको पंचायत बहुत दिखेगा लोगों का, वहां पर आपको बुलक कार्ट्स टांगास ऐसे बहुत सारी चीजें आपको दिखेंगी ट्रांसपोर्टेशन में. तो यहाँ पर जब हम पालमपुर की बात करते हैं ना, सो दिस विलेज अगेन वी सी दैट वी हैव अ लॉट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन एक्टिविटीज हैपनिंग हियर. तो यहाँ पर आपको बुलक कार्ट्स दिखेंगे, टांगास दिखेंगे, बोगीज दिखेंगे दैट आर लोडेड विद जैगरीज जो कि गुड़ कहलाता है एंड अदर कमोडिटीज. अपार्ट फ्रॉम दैट मोटर व्हीकल्स भी आपको यहाँ पर दिख रहा है, मोटरसाइकिल्स, जीप्स, ट्रैक्टर्स एंड ट्रक्स, राइट? तो यहाँ पर एक बेसिक इंट्रोडक्शन के थ्रू हमें ये पता चलता है कि एक हमारा वेल डेवलप्ड विलेज है पालमपुर, राइट? तो यहाँ पर जब पालमपुर की बात करते हैं तो हमें ये पता है कि पालमपुर में आपके 450 फैमिलीज रहते हैं, ठीक है? जिसमें कि आपके 80 फैमिलीज जो है दे आर बिलोंगिंग टू दी अपर कास्ट फैमिलीज. फिर उसके अलावा आपका 1/3 पॉपुलेशन जो है वो शेड्यूल्ड कास्ट का है, राइट? सो प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड कि यहाँ पर आपको एक कास्ट सिस्टम भी एक विलेज का समझाया गया है जहां पर आप देखो कि टोटल फैमिलीज में नंबर ऑफ फैमिलीज दैट आर लिविंग इन दी विलेजेस विद आवर विलेज हियर, उसमें से कितने फैमिलीज अपर क्लास फैमिलीज के और बाकी लोग कहाँ पर और कैसे रह रहे हैं. तो इसके बारे में भी आप फार्मिंग एक्टिविटीज के थ्रू समझेंगे. उसके अलावा हमें यह भी पता चलता है कि पालमपुर में आपके जो मोस्ट ऑफ द हाउसेज है उनमें इलेक्ट्रिक कनेक्शन है, ठीक है? उसके अलावा 2 प्राइमरी स्कूल्स है, 1 हाई स्कूल है, प्राइमरी हेल्थ सेंटर है. मतलब अगर आप कहीं विलेज में जाओगे तो ऐसा थोड़ी है कि आपको वहां पर बड़े बड़े प्राइवेट हॉस्पिटल्स दिखते हैं. इफ वी ट्राई टू कंपेयर एनी विलेज और एनी सिटी डेफिनेटली आर गोइंग टू हैव अ लॉट ऑफ डिफरेंसेस, राइट? कि विलेज में आपको बेटर रोड कंडीशंस शायद ना मिले, घर आपको बहुत बड़े बड़े ना मिले, आपको बड़े बड़े प्राइवेट स्कूल्स ना मिले, आपको हर घर में बिजली ना मिले, इलेक्ट्रिसिटी ना मिले. हो सकता है वहां के सभी बच्चे स्कूल्स में ना जाते हों. सो दिस इज हाउ यू ट्राई टू आइडेंटिफाई द रूरल एरियाज द विलेजेस इन एनी कंट्री, करेक्ट और नॉट? नॉट इन एनी कंट्री, इंडिया के केस में हम ये कह सकते हैं. तो यहाँ पर जब हम बात करते हैं किसी विलेज की तो वहां पर आपको बड़े बड़े प्राइवेट हॉस्पिटल्स नहीं मिलेंगे. फॉर एग्जाम्पल फोर्टिस की तरह, पोलो की तरह, वहां पे आपको प्राइमरी हेल्थ सेंटर मिलेगा जहां पर डिस्पेंसरी जैसा होता है, छोटा सा आपका हॉस्पिटल होगा जहां पे विलेजेस में जो भी आसपास के विलेजेस के लोग हैं, मान लो कोई बड़ी परेशानी हो तो वो उस प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर में जा सकते हैं. एक डॉक्टर, उसके अलावा कुछ नर्सेज होती है जो उनका ख्याल रखती है, राइट? उसके अलावा एक प्राइवेट डिस्पेंसरी भी है. सो यस, अगर हम यहाँ पर पालमपुर विलेज को देखें तो यहाँ पर हमें ये भी दिखता है कि इलेक्ट्रिक ट्यूबवेल्स भी आपको नजर आते हैं. तो यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी ऑलमोस्ट हर एक घर में. यहाँ पर आपके यू नो 2 स्कूल्स भी हैं, प्राइमरी स्कूल से हाई स्कूल है, PHC है. मतलब कहने का क्या है दैट इफ वी कंपेयर विद ऑल द अदर विलेजेस इन आवर कंट्री वी सी दैट एक वेल डेवलप्ड विलेज है अपना पालमपुर. सो कंपेयरिंग दैट विलेज विद द विलेजेस इन आवर कंट्री we try to understand that what are the people, what is the main occupation of the people who are living in this village. तो एक कॉमन आंसर सभी बच्चों का आता है, दैट इज फार्मिंग एक्टिविटी. तो इंडिया में
किसी भी विलेज में चले जाओ, इफ यू गो इन द रूरल एरियाज, आई थिंक बचपन से सबने पढ़ रखा है दैट फार्मिंग इज द प्राइमरी ऑक्यूपेशन इन आवर कंट्री, है ना? 80% ऑफ द पॉपुलेशन दे आर इंक्लूडेड इन फार्मिंग एक्टिविटीज, राइट? सबने बचपन से पढ़ा है. तो यहाँ पर जब हम विलेजेस की बात करते हैं, यार पालमपुर की भी कहानी वही है, वहां पे भी फार्मिंग अपना मेन एक्टिविटी है. उसके अलावा ऐसा थोड़ी कि सबके सब फार्मिंग एक्टिविटीज में नहीं, अरे बहुत सारे लोगों के पास छोटा छोटा दुकान भी है जहां से लोग, मान लो आपको चॉकलेट खरीदने का मन किया तो आप वहां जा सकते हो, डेली बेसिस पे आपके ग्रोसरीज का सामान है वो आप वहां से लेने जा सकते हो. तो नॉन फार्म एक्टिविटीज भी है यहाँ पे, नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज भी है, इंक्लूडिंग स्मॉल मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स, ट्रांसपोर्टेशन, शॉपकीपिंग, राइट? कोई बनाने की जगह, मतलब वहां पे टायर पंचर का दुकान होता है, ये सब चीजें आप विलेजेस में बहुत देखते होंगे. छोटे छोटे दुकानें आपको बहुत मिलेंगी, राइट? तो अगर हम बात करते हैं विलेजेस की, तो फार्मिंग तो मेन एक्टिविटी, सभी बच्चों को पता चल गया. उसके अलावा नॉन फार्मिंग एक्टिविटी के बारे में भी सभी बच्चे समझ ही चुके हैं. तो यहाँ पर व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट एक्टिविटीज हियर, जस्ट ट्राई टू अंडरस्टैंड, बच्चों इकोनॉमिक्स पढ़ रहे हो तो इकोनॉमिक एक्टिविटीज तो समझना ही पड़ेगा, है ना? तो इससे हमारा फर्स्ट टॉपिक आता है ऑर्गेनाइजेशंस ऑफ प्रोडक्शन. सो हियर यू नीड टू अंडरस्टैंड, what do we understand by the term that is economic activities, क्योंकि हम यहाँ पर farming activities की बात कर रहे हैं, हम non-farming activities की बात कर रहे हैं, right? So economic activities को सबसे पहले समझो, that what is the basic meaning of this term here. So economic का मतलब क्या होता है? जहाँ से आपको profit या remuneration मिलता हो, right? So here we are talking about all those activities that is done for certain profit, right? जिससे हमें थोड़ा बहुत प्रॉफिट या कुछ पे मिले या रिन्यूमरेशन मिले, तो वो हमारा इकोनॉमिक एक्टिविटी कहलाता है, जिसको हम लोग मार्केट एक्टिविटी, नॉन मार्केट एक्टिविटी में डिफरेंशिएट करते हैं, राइट? सो यहाँ पर जब हम लोग मार्केट एक्टिविटीज की बात करते हैं बच्चों, इट मीन्स दैट ऑल दोज एक्टिविटीज दैट आर परफॉर्म इन ऑर्डर टू गेट सम काइंड ऑफ प्रॉफिट इन कैश, राइट? तो यहाँ पर हम लोग अगर फार्मिंग एक्टिविटीज की बात करते हैं, जो लोग यहाँ पर अपने फार्मलैंड पे काम करते हुए क्रॉप्स को ग्रो कर रहे हैं और उसको मार्केट में सेल करते हैं, वो मेरा मार्केट एक्टिविटीज में आता है, जहां से हमें क्या है, अपना पर्सनल प्रॉफिट भी मिल रहा है, वी आर एबल टू यू नो अर्न सर्टेन अमाउंट ऑफ मनी. और वही अगर मैं नॉन मार्केट एक्टिविटीज की बात करूं तो क्या होगा, नॉन मार्केट एक्टिविटीज होता है दैट वी आर टॉकिंग अबाउट सर्टेन एक्टिविटीज इन विच अ पर्सन इज डूइंग सर्टेन अमाउंट ऑफ वर्क, लेकिन दैट इज मेंट फॉर सेल्फ कंजम्पशन. सो इफ आई एम टॉकिंग अबाउट अ फार्मर जो कि यहाँ पर क्रॉप का अगर प्रोडक्शन कर रहे हैं, तो वो प्रोडक्शन सिर्फ फैमिली के कंजम्पशन के लिए है. मतलब कि काम तो हो रहा है, लेकिन उससे आप मार्केट में सेल करके प्रॉफिट नहीं ले रहे हो, खुद का अपना यहाँ पर सेल्फ कंजम्पशन कर रहे हो, वो मेरा नॉन मार्केट एक्टिविटी होता है, राइट? तो यहाँ पर एक्टिविटीज हो रहे हैं तो मतलब कुछ ना कुछ का प्रोडक्शन हो रहा है, राइट? तो यहाँ पर आप सभी बच्चों को खाने वाने में तो बहुत कुछ पसंद होगा, किसी को चावल पसंद होगा, किसी को रोटी खाना पसंद होगा, किसी को आलू बहुत पसंद होगा, किसी को चिप्स खाना बहुत पसंद होगा, किसी को बिस्किट खाना बहुत पसंद होगा, है ना? तो यहाँ पर कुछ भी आप जो एंड प्रोडक्ट खाते हो बच्चों, वो कहीं ना कहीं तो उसका प्रोडक्शन होता है. सो व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट द एंड प्रोडक्ट्स दैट वी आर कंज्यूमिंग एज अ कंज्यूमर, उसके प्रोडक्शन में बहुत सारे स्टेजेस इन्वॉल्व होते हैं. So here we need to understand that what is the meaning of the production and also what are certain procedures or the process involved in it, what are certain elements involved in the factors or let's say in the whole process of production here. So ye hamara topic banta hai, organizations of production. Now the main aim of production is definitely to produce anything, produce any good or any services that we are wanting. Now there are four requirements for the production of goods and services. किसी भी सर्विस या गुड को प्रोड्यूस करने के लिए चार रिक्वायरमेंट होता है, दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट फॉर द होल चैप्टर. सबसे पहला पार्ट कहलाता है हमारा लैंड, उसके बाद आता है लेबर, तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है फिजिकल कैपिटल, और चौथा इंपॉर्टेंट पॉइंट है ह्यूमन कैपिटल. ठीक है, तो यहाँ पर एल एल पी एंड देन वी हैव एच, एल एल पी एच सभी बच्चों को याद रखना है. तो यहाँ पर एकदम बेसिक कॉन्सेप्ट के बारे में समझते हैं. आप लोगों ने इंडस्ट्रीज देखे हैं, कोई भी इंडस्ट्री देखा होगा, स्मॉल स्केल या लार्ज स्केल इंडस्ट्री. किसी बच्चे ने कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री देखा होगा, किसी ने वुलन टेक्सटाइल इंडस्ट्री देखा होगा, किसी ने सीमेंट इंडस्ट्री देखा होगा, राइट? जहां पर आप देखते हो कि अगर मैं सीमेंट इंडस्ट्री की बात करूं तो सीमेंट वहां पर बनाया जाता है, जिसको रोड के कंस्ट्रक्शन में, घर के कंस्ट्रक्शन में
यूटिलाइज किया जाता है, राइट, तो वो मेरा रॉ मटेरियल भी बन जाता है. तो यहाँ पर आप एक बात सोचो बच्चों, लेट्स से आप खुद अपने आप को एक एंटरप्रेन्योर समझो, आप समझो कि आपको अपना एक बिजनेस ओपन करना है. तो यहाँ पर बिजनेस ओपन करने के लिए सबसे बेसिक रिक्वायरमेंट आपके लिए क्या होगा? यू गाइस विल थिंक कि यार मुझे तो सबसे पहले एक जमीन चाहिए, मुझे एक जमीन चाहिए होगा जहां पर मैं अपने इंडस्ट्री को यहाँ पर बनवाने का सोचूंगा या सोचूंगी, राइट. सो बेसिक रिक्वायरमेंट किसी भी प्रोडक्शन के लिए होता है लैंड. सो दिस इज द फर्स्ट रिक्वायरमेंट. और उसके अलावा बाकी अदर नेचुरल रिसोर्सेज सच एज वाटर, फॉरेस्ट एंड मिनरल्स. उसके बाद आपको बाकी चीजों की जरूरत पड़ेगी. अगर आपके पास लैंड ही नहीं अवेलेबल है तो आप बाकी काम कहाँ से करोगे? ठीक है, अब आप अपने आप को एक एंटरप्रेन्योर समझ रहे हो. आपको चलो एक किसी ने एक्स वाई जेड ने कहा कि यार मेरे पास ना 5 हेक्टेयर ऑफ लैंड है, तो इस 5 हेक्टेयर ऑफ लैंड में आई गेस कि तुम्हारा एक इंडस्ट्री बन सकता है, आप जो बिल्डिंग बनाना चाहते हो वो बन जाएगा, कोई भी पर्पस के लिए हो सकता है. तो चलो भाई मुझे अपना एक लैंड मिल गया, लेकिन अब उस लैंड पे मुझे एक इंडस्ट्री खड़ी करनी है, मुझे एक बिल्डिंग खड़ी करनी है. अब वो बिल्डिंग बनाने आप तो नहीं बैठ सकते, उसके लिए सेट ऑफ यू नो स्किल्स रिक्वायर्ड है. उसके लिए आप क्या करोगे? आपको लेबर की जरूरत पड़ती है, राइट. सेकेंड अपना फैक्टर होता है प्रोडक्शन का, वो क्या है? लेबर. सो हियर व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट सम प्रोडक्शन एक्टिविटीज जिसमें आपका रिक्वायरमेंट होता है हाईली एडुकेटेड वर्कर्स का, और कुछ अगर हम बाकी मैनुअल वर्क वाले एक्टिविटीज की बात करते हैं तो उसमें आपके स्किल्ड और नॉन स्किल्ड लेबर्स की जरूरत पड़ती है, तो वो भी उससे काम चल जाता है. मान लो कि अगर मैं किसी बड़े इंडस्ट्री की बात कर रही हूँ जहां पर आपके आईटी सेक्टर की बात हो रही है, तो वहां पे आपको फुल्ली स्किल्ड टेक्निकली डेवलप्ड अडेप्ट यहाँ पर आपको वर्कर्स की रिक्वायरमेंट होगी. मान लो कि एक इंडस्ट्री के बिल्डिंग के बनाने की बात हो रही है, तो वहाँ पे आपको सेमी स्किल्ड इंजीनियर्स, सेमी स्किल्ड लेबर्स, फिर आपको मैनुअल लेबर्स की जरूरत पड़ेगी. तो वो भी आपका डिफरेंट डिफरेंट एक्सटेंट पे आपके अकॉर्डिंग, आपके वर्क के अकॉर्डिंग, आपके कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग वैरी करता है. सो द सेकेंड रिक्वायरमेंट हियर इज दैट ऑफ द लेबर. तो अगर आपके पास लैंड हो गया, आपके इंडस्ट्री को बनाने के लिए आपको लेबर मिल चुका है, उसके बाद आपको सबसे ज्यादा किस चीज की जरूरत है? क्या पैसे के बिना कुछ भी हो सकता है? फिजिकल कैपिटल. तो यहां पर आपके पास टर्म है, दैट इज कैपिटल. सो व्हेन आई एम टॉकिंग अबाउट कैपिटल, जनरली इट इज मेंट इन टर्म्स, अगर एकदम सिंपल टर्म में समझो तो हम मनी इन हैंड की बात कर रहे हैं जिसका रिक्वायरमेंट होता है इन इन्वेस्टिंग. ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं फिजिकल कैपिटल की, इसमें सिर्फ मनी नहीं बल्कि बहुत सारी चीजों को हम यहाँ पर जोड़ सकते हैं. सो वैरायटी ऑफ इनपुट्स दैट इज रिक्वायर्ड एट एवरी स्टेज ऑफ प्रोडक्शन. तो यहाँ पर आप देखो कि किसी भी लैंड पे अगर आप काम करते हो, मान लो कि आप एक फार्मर ही हो, चलो यहाँ पर एक फार्मर का भी एग्जाम्पल लेते हैं. लेट्स से आप एक फार्मर हो, आपके पास लैंड मिल चुका है, आपके पास अपने फैमिली के कुछ लोग हैं जो आपके साथ काम कर सकते हैं, इरिगेशन का काम कर सकते हैं, आपके लैंड पे कोई भी क्रॉप ग्रो कर सकते हैं, राइस, वीट, पल्सेस, कुछ भी हो सकता है, शुगर केन, कुछ भी हो सकता है. तो यहाँ पर आपको क्या हुआ भाई, आपको एक लैंड मिल चुका है, लेबर आप खुद भी बन सकते हो, अपने फैमिली मेंबर्स के साथ काम कर सकते हो. उसके बाद कैपिटल की जरूरत होती है. तो कैपिटल में क्या क्या आएगा, यहाँ पे आपके दिमाग में आएगा यार अगर मुझे क्रॉप्स ग्रो करने हैं तो मुझे यहाँ पर बेसिक रॉ मटेरियल चाहिए, मुझे सीड्स चाहिए, मुझे फर्टिलाइजर्स चाहिए, पेस्टिसाइड्स चाहिए, ट्रैक्टर चाहिए, मॉडर्न इंप्लीमेंट्स चाहिए जिससे मेरा यहाँ पर हार्वेस्टिंग या क्रॉपिंग का काम चल सकता है, राइट. सो दीज वुड बी सर्टेन इनपुट्स, ये आपका कैपिटल होएगा, राइट और नॉट. तो यहाँ पर उसी को हम फिजिकल कैपिटल कहते हैं. अब फिजिकल कैपिटल को हम दो पार्ट्स में फर्दर डिवाइड करते हैं, एक अपना होता है फिक्स्ड कैपिटल, एक अपना होता है वर्किंग कैपिटल. अब बच्चों को बड़ा कंफ्यूजन हो जाता है फिक्स्ड और वर्किंग कैपिटल में. मेरा सिंपल सा फंडा है इसको याद करने का, फिक्स्ड कैपिटल मतलब समथिंग दैट इज फिक्स्ड, मतलब कि इसको आप यहां से वहां इधर से उधर कर नहीं सकते हो. तो मतलब इन टर्म्स ऑफ द प्रोडक्शन यू हैव टू थिंक इन जनरल कि कौन सी वो चीजें हैं जिसको मूव नहीं कर सकते. क्या हम टूल्स को मूव कर सकते हैं? बड़े बड़े टूल्स की जब हम मैं बात कर रही हूँ, नहीं, मतलब उसको लॉन्ग टाइम के लिए यूज किया जा सकता है ना, चाहे वो यहाँ पर एग्रीकल्चरल इंप्लीमेंट्स हो या फिर किसी इंडस्ट्री में काम करने वाले को यूज करने वाले टूल्स हो. मशीन्स ऐसी चीज है जिसको एक बार आपने लगा दिया तो उसको लॉन्ग टर्म के लिए प्रोडक्शन के लिए यूज किया जा सकता है. वैसे ही हम बिल्डिंग्स की बात कर रहे हैं, बिल्डिंग्स ऐसी चीजें हैं, राइट, एक फिक्स चीज है जिसको आपने एक जगह पे बनवा दिया, वो फिर बहुत टाइम तक आपका उससे काम चल सकता है, वहां पे बहुत सारे प्रोडक्शन हो सकते हैं. तो इंडस्ट्रीज की बात हो रही है, मशीन्स की बात हो रही है, टूल्स की बात हो रही है. फिर अपना आता है वर्किंग कैपिटल. जब हम वर्किंग कैपिटल की बात करते हैं, इट मींस दैट वी आर टॉकिंग अबाउट द रॉ मटेरियल्स एंड मनी इन हैंड. ठीक है, वर्किंग मतलब क्या है? हमेशा चलता रह रहा है. मतलब कि पैसे की जब हम बात करते हैं तो रॉ मटेरियल्स को खरीदने के लिए, मशीन्स को खरीदने के लिए, कुछ भी एट एवरी स्टेज ऑफ प्रोडक्शन आपको कैपिटल या पैसे का रिक्वायरमेंट होएगा.
इन्वेस्टमेंट करने के लिए, है ना। उसके अलावा रॉ मटेरियल्स, मान लो कि अगर मैं कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री की बात करूँ तो वहाँ पे कॉटन एज अ रॉ मटेरियल का रिक्वायरमेंट होएगा, वहाँ पे थ्रेड का काम होएगा, वहाँ पे बाकी रॉ मटेरियल्स खरीदने का काम होगा। तो ये जो रॉ मटेरियल्स है ये बार बार हमारा क्या होगा, यूज होता रहेगा, काम इसका चलता ही रहेगा, राइट। सो ये मेरा वर्किंग कैपिटल में आता है, इस तरीके से हमें याद रखना है, राइट। सो फिक्स्ड कैपिटल की अगर मैं बात करूँ, वर्किंग कैपिटल की बात करूँ, तो इस तरीके से आपको ये छोटी छोटी चीजें याद रखनी है। सो टूल्स मशीन्स बिल्डिंग्स की जब हम बात करते हैं, दे कैन बी यूज्ड इन प्रोडक्शन फॉर ओवर मेनी इयर्स, इसलिए फिक्स्ड कैपिटल है। वर्किंग कैपिटल की जब हम बात करते हैं, वी आर टॉकिंग अबाउट द प्रोडक्शन दैट रिक्वायर्स वैरायटी ऑफ रॉ मटेरियल्स एंड मनी, जिसको हम यूज करते हैं फॉर पेमेंट्स, तो इसीलिए लगातार यूज होता है। एक अपना लास्ट कहलाता है ह्यूमन कैपिटल। नाउ थिंक अबाउट वन थिंग, कि आपने शुरुआत में डिसाइड किया था दैट यू हैव टू ओपन एन इंडस्ट्री, राइट। आपने ये खुद ही सोचा दैट आई हैव टू नाउ ओपन वन इंडस्ट्री, आपका अपना दिमाग लगा, क्योंकि यू आर एडुकेटेड इनफ टू डिसाइड दैट कि आपको कैसा बिजनेस चलाना है। यू हैव सर्टेन सेट ऑफ स्किल्स जो आप यूज कर सकते हो। तो जब मैं ह्यूमन कैपिटल की बात करती हूँ ना, इट मींस दैट स्टूडेंट, ये आपको सेकंड चैप्टर में भी पढ़ना है, तो प्लीज ये ध्यान में रखना कि एक अपना टर्म होता है ह्यूमन रिसोर्स। नाउ व्हेन आई एम टॉकिंग अबाउट ह्यूमन रिसोर्स, व्हाट डू वी अंडरस्टैंड बाय दैट, वी आर टॉकिंग अबाउट द वर्किंग पॉपुलेशन ऑफ एनी कंट्री। किसी भी कंट्री का जो अपना वर्किंग पॉपुलेशन होता है, दैट इज ट्रीटेड एज द रिसोर्स, दैट इज एडुकेटेड एंड हैज सर्टेन सेट ऑफ स्किल्स, जो कि काम कर रहे हैं यूजिंग दो सर्टेन सेट ऑफ स्किल्स, वो प्रोडक्टिव है इन एनी पर्टिकुलर कंट्री, राइट। और इसी ह्यूमन रिसोर्स को ह्यूमन कैपिटल में कब कन्वर्ट किया जाता है, जब यहाँ पर उनके ऊपर हम इन्वेस्टमेंट करते हैं इन द फॉर्म ऑफ एजुकेशन, इन द फॉर्म ऑफ हेल्थ, इन द फॉर्म ऑफ ट्रेनिंग। तो मान लो आप अभी पढ़ाई कर रहे हो ताकि आगे जाके आप कुछ अच्छा कुछ अच्छी अच्छे डिग्रीज यहाँ पर ले सकते हो, अच्छे जॉब्स आगे कर सकते हो, काफी पैसे कमा सकते हो, दैट इज वन ऑफ द एजेंडास, राइट और नॉट। तो यहाँ पर आप एडुकेटेड हो रहे हो, आपके पास सर्टेन सेट ऑफ स्किल्स एट एवरी स्टेजेस ऑफ लाइफ आप सीख रहे हो, तो आप क्या बन रहे हो, एक एंटरप्रेन्योर बन रहे हो, राइट। यू आर यूजिंग दोज स्किल्स, दोज प्रोडक्टिविटी और दोज प्रोडक्टिव स्किल्स दैट यू हैव लर्न, दैट यू हैव गेन, और दोज प्रोडक्टिव स्किल्स दैट्स एम्बडीड इन योर सेल्फ। सो ये हमारा ह्यूमन कैपिटल कहलाता है, द नॉलेज दैट वी आर यूजिंग, द स्किल्स दैट वी आर यूजिंग इन ऑर्डर टू प्रोड्यूस एनीथिंग। अगर मान लो लैंड, लेबर, कैपिटल सब रहे, लेकिन हमारे पास दिमाग ही ना हो, हमारे पास स्किल्स ही ना हो, हमारे पास नॉलेज ही ना हो, तो क्या हम उसका यूटिलाइजेशन कर सकते हैं? नहीं, दैट इज कंप्लीटली अ वेस्ट। अगर आपके पास ह्यूमन कैपिटल है, तभी जाकर आप बाकी फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन को यूज कर सकते हो, इन यूटिलाइजेशन ला सकते हो। सो दिस इज अनदर थिंग दैट यू नीड टू रिमेम्बर। तो यहाँ पर क्यूमुलेटिव या कंबाइंड आपका लैंड, लेबर, फिजिकल कैपिटल और ह्यूमन कैपिटल, दिस इज नोन एज फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन। और मेन एम क्या होता है, टू प्रोड्यूस गुड्स एंड सर्विसेज, वॉट एवर वी वॉन्ट। ठीक है, यहाँ तक सभी बच्चों को ये पॉइंट क्लियर है। Now, let's move on to the second part here. देखो, एक तरफ हम शुरुआत में पालमपुर विलेज के बारे में पढ़ रहे हैं, राइट। तो हमने एग्जाम्पल वहीं का लिया है, फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन के बारे में हम समझ लिए। अब यहाँ पर सारे फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन को वन बाई वन इम्प्लीमेंट किया जाए पालमपुर विलेज के लिए। तो अगर हमें पता है कि सबसे मेन एक्टिविटी, प्राइमरी एक्टिविटी विलेज पालमपुर का फार्मिंग है, तो वहां पर हमने क्या देखा है, यहाँ पर हमें पता चलता है कि पालमपुर में जो आपका लैंड है ना, दैट इज फिक्स्ड। Now land is fixed कहने का क्या मतलब है? Now if you will look at the image that is given in your book, उस graph में नहीं, in fact उस land के division में भी आप देखोगे कि यहाँ पर around 1960s तक में ना, यहाँ पर कोई expansion ही नहीं हुआ land का। मान लो कि अगर मैं पालमपुर village की बात करती हूँ, तो ये मेरा कुछ अपना shaded region जो है, this is the पालमपुर village। अब यहाँ पर इसका land boundary है, इससे ज़्यादा अब इसको expand करने का कोई scope ही नहीं। मतलब 450 फैमिलीज जो है वो इसी लिमिटेड लैंड में रह रहे हैं। अब अगर लैंड यहाँ पर फिक्स्ड है, तो स्कोप ऑफ फार्मिंग एक्टिविटीज क्या होता है, लिमिटेड हो जाता है, राइट। क्योंकि आपके पास इससे ज्यादा लैंड ही नहीं है, जो भी आपको प्रोडक्शन करना है वो इसी बीच में करना है। नाउ 75% ऑफ द वर्किंग पीपल हियर, दे वर डिपेंडेंट ऑन फार्मिंग। फार्मिंग वहां की मेन एक्टिविटी है, फार्मर्स और फार्म लेबर्स उसी काम में लगे हुए हैं, राइट। अब यहाँ पर क्या होता है कि लैंड एरिया दैट इज अंडर कल्टिवेशन, वहां पे प्रैक्टिकली फिक्स हो चुका है। 1960 से कोई एक्सपेंशन नहीं हुआ है, ना गवर्नमेंट ने वहां पे कुछ मेजर एक्सपेंशन किया है, तो यहाँ पर कोई स्कोप भी नहीं है अब लैंड को इंक्रीज करने का, क्योंकि आसपास के नेबरिंग विलेजेस अब उसके पास है। मान लो ये पालमपुर है, तो पालमपुर के आसपास आपके नेबरिंग विलेजेस है। अब यहाँ पर ऐसा थोड़ी कि उनकी बाउंड्री को हम तोड़ करके अपने विलेज को एक्सपैंड कर दे, नहीं ना, जो भी काम होगा वो पालमपुर के इस इंटाइटल्ड टेरिटरी में ही होगा। बात समझ लो।
तो यहाँ पर आप देखो कि जब लोगों के पास यहाँ पर लैंड फिक्स्ड है, तो यहाँ पे इसका इम्प्लीकेशन क्या होता है, जो स्कोप है आपका फार्मिंग एक्टिविटी का, दैट स्कोप इज ऑल्सो नाउ लिमिटेड इन दिस पर्टिकुलर प्लेस. तो यहाँ पर सबसे बेसिक रिक्वायरमेंट होता है लैंड, और उसी लैंड पे काम कर रहे हैं आपके फार्म लेबरर्स. अब कुछ यहाँ पर आपके बिग फार्मर्स हैं जिनके पास बहुत बड़े बड़े लैंड्स हैं, कुछ आपके स्मॉल फार्मर्स हैं जिनके पास छोटे छोटे लैंड्स हैं, और कुछ आपके लैंडलेस लेबरर्स हैं जिनके पास एक भी लैंड नहीं है. उन्हें यहाँ पर बिग फार्मर्स के ऊपर डिपेंडेंट होना होता है ऑन देयर वर्क. अब यहाँ पर अगर लैंड लिमिटेड है बच्चों, तो सेकेंड क्वेश्चन आता है दैट हाउ आर दे गोइंग टू प्रोड्यूस डिफरेंट क्रॉप्स, क्योंकि लैंड तो लिमिटेड है. मान लो कि यहाँ पर x हेक्टेयर ऑफ लैंड है और प्रोडक्शन आपका उतना ही, मतलब इंक्रीज करना है क्योंकि आपका इतना ही लैंड है जिसपे आप क्रॉप्स ग्रो कर सकते हो, तो आप डिफरेंट तरीका ढूंढोगे ना इन विच यू गाइस कैन ग्रो दीज क्रॉप्स. तो यहाँ पर आपके हिसाब से क्या तरीका हो सकता है? एक तरीका जो आप सोच सकते हो, कहोगे वैरायटी ऑफ क्रॉप्स को हम ग्रो कर सकते हैं सेम पीस ऑफ लैंड पे, तभी जाके हमारा प्रोडक्शन भी ज्यादा होएगा. लिमिटेड लैंड पे होएगा प्रोडक्शन लेकिन ज्यादा होगा, डिफरेंट क्रॉप्स को भी हम ग्रो कर सकते हैं. नाउ इज देयर अ वे इन विच वन कैन ग्रो मोर देन यू नो मोर क्रॉप्स फ्रॉम द सेम लैंड? यस. तो यहाँ पर पालमपुर में हमें दिखता है कि रेनी सीजन में वहां पर क्या होता है, बेसिकली ज्वार और बाजरा को साथ में ग्रो किया जाता है. उसके अलावा कल्टीवेशन होता है पटेटो का अक्टूबर से दिसंबर के बीच में, और उसके अलावा फील्ड्स को यहाँ पर उसमें वीट को भी सो किया जाता है. उसके अलावा शुगर केन भी ग्रो किया जाता है. तो अगर मैं पालमपुर की बात करूँ तो कौन कौन से वो इंपॉर्टेंट क्रॉप्स है जिसके बारे में आप यहाँ पर पढ़ रहे हो? ज्वार, बाजरा, पटेटो, वीट एंड शुगर केन, राइट? तो ये आपका सीजनल क्रॉप है जिसको ग्रो करने में काफी टाइम लगता है. पटेटो ऐसा आपका यहाँ पर यू नो क्रॉप का कल्टीवेशन हो रहा है जहां पर आप देख सकते हो कि ज्वार बाजरा ये सब के साथ तीसरा क्रॉप इसको यहाँ पर ऐड कर दिया जाता था. तो ये समझो कि कुछ ऐसे क्रॉप्स है जिसको यहाँ पर ग्रो किया जाता है, और इसी से कॉन्सेप्ट आता है मल्टीपल क्रॉपिंग का. नाउ व्हेन आई एम टॉकिंग अबाउट मल्टीपल क्रॉपिंग, व्हाट डू यू नीड टू अंडरस्टैंड? दैट वी आर टॉकिंग अबाउट द प्रोडक्शन और द ग्रोथ ऑफ मोर देन वन क्रॉप्स इन द सेम लैंड इन वन ईयर. ठीक है, ये एग्रीकल्चरल ईयर की बात हो रही है, उसमें हम एक से ज्यादा क्रॉप किसी भी लैंड पे ग्रो करें तो वो मेरा मल्टीपल क्रॉपिंग कहलाता है. अब पालमपुर में ये मल्टीपल क्रॉपिंग सिस्टम क्यों यहाँ पर संभव हो पाया, या व्हाई वाज इट पॉसिबल टू डू मल्टीपल क्रॉपिंग हियर? बिकॉज ऑफ द वेल डेवलप्ड सिस्टम ऑफ इरिगेशन, बिकॉज ऑफ द अवेलेबिलिटी ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, जिसकी वजह से यहाँ पर आपके इलेक्ट्रिक ट्यूबवेल्स को रन किया गया. थ्रू आउट यहाँ पर आपको अवेलेबिलिटी थी पानी की. पर्शियन व्हील्स का यहाँ पर क्या हुआ, यूज किया गया था ताकि पानी का स्टोरेज भी हो और उसको यहाँ पर इरिगेशन एक्टिविटीज में यूज किया जाए. उसके अलावा बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है दैट बाई मिड 1970s, बिकॉज ऑफ ऑल दीज एडवांसमेंट्स दैट वर देयर और प्रेजेंट देयर इन पालमपुर, यहाँ पर एंटायर कल्टिवेटेड एरिया था 200 हेक्टेयर्स का, दैट वॉज इरिगेटेड. सो प्लीज रिमेंबर दिस पॉइंट कि अगर मैं इंडिया की भी बात करती हूँ बच्चों, तो आपके बहुत सारे विलेजेस हैं जहां पर आपको इलेक्ट्रिक ट्यूबवेल्स मिलेंगे, जहां पर आपको पर्शियन व्हील्स, ये जो कॉन्सेप्ट है बच्चों ये आपको मिडिवल इंडिया में मिलेगा. मिडिवल इंडिया में इसको प्रैक्टिस किया जाता था, पर्शियन व्हील्स को यूज किया जाता था, पानी को यहाँ पर स्टोर किया जाता था, बाद में इरिगेशन एक्टिविटीज के लिए इसी पानी को फिर फील्ड में यूज किया जाता था, राइट? मान लो कि गर्मी के टाइम में मान लो बहुत ज्यादा पानी की अवेलेबिलिटी नहीं है, जमीन अपना सूखता जा रहा है, और कुछ आपके क्रॉप्स है जो वाटर इंटेंसिव क्रॉप्स है, तो उसमें ऐसे ऐसे तरीके से पानी को यूज किया जाता था. ठीक है, सो यस, मल्टीपल क्रॉपिंग का डेफिनेशन आपको याद रखना है, टू ग्रो मोर देन वन क्रॉप ऑन अ पीस ऑफ लैंड ड्यूरिंग दी वन पर्टिकुलर ईयर. तो यहाँ पर अगर आपसे पूछा जाए इन जनरल कि पालमपुर की तरह इंडिया में बहुत सारे विलेजेस हैं जहाँ पर इन चीज़ों को प्रैक्टिस किया जा रहा है, यहाँ पर देखा जा रहा है कि भाई ऐसे आपके जो इंपॉर्टेंट यू नो क्रॉप्स हैं कैसे ग्रो किए जाते हैं विथ लिमिटेड लैंड देयर, तो मॉडर्न टेक्नोलॉजीज की यूज़ की वजह से होता है. मॉडर्न टेक्नोलॉजीज का यूज़ क्यों होता है? फॉर इंक्रीज प्रोडक्शन. और मॉडर्न टेक्नोलॉजीज में क्या क्या यूज़ कर सकते हैं, तो मतलब हम गुड मशीनरीज को यूज़ कर सकते हैं, हम फर्टिलाइजर्स पेस्टिसाइड्स को यूज़ कर सकते हैं टू इंक्रीज दी यू नो प्रोडक्शन ऑफ द क्रॉप्स. HYV सीड्स का मतलब क्या होता है बच्चों? दैट इज हाई यील्डिंग वैरायटी ऑफ क्रॉप्स और सीड्स. ठीक है, हाई यील्डिंग वैरायटी सीड्स मतलब कि इससे आपका क्या होता है, HYV सीड्स का मतलब ये होता है जो ग्रीन रेवोल्यूशन से इंट्रोड्यूस कराया गया था 1960s में, इसका मतलब ये होता है दैट वी आर टॉकिंग अबाउट सच फाइन वैरायटी ऑफ सीड्स कि अगर उसको हमने बोया तो उससे आपका जो प्रोडक्शन होएगा क्रॉप का वो डेफिनेटली ट्रेडिशनल सीड्स के मुकाबले बहुत ज्यादा होएगा, और इरिगेशन एक्टिविटीज को अच्छा करना, राइट? तो यहाँ पर जब हम विलेज पालमपुर की भी बात करते हैं या फिर इन जनरल इंडिया की भी हम बात करते हैं, वी सी दैट ऐसे टेक्नोलॉजीज को यूज किया गया था फॉर इंक्रीजिंग प्रोडक्शन,
राइट. सो यहाँ पर ग्रीन रेवोल्यूशन की जब हम बात करते हैं, सो लेट 1960s में इंडिया में ग्रीन रेवोल्यूशन का इंट्रोडक्शन हुआ था, बेसिकली टू इंक्रीज द कल्टीवेशन ऑफ वीट एंड राइस, एंड इट लेड टू द इंट्रोडक्शन ऑफ व्हाट HYV सीड्स, दैट इज हाई यील्डिंग वैरायटी सीड्स इन इंडिया, एंड ऑब्वियसली इट वॉज इंट्रोड्यूस्ड अमंग द इंडियन फार्मर्स. और यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है कि अगर मैं HYV सीड्स की बात कर रही हूँ तो इस तरीके से आप देखो, ये आपके फाइन वैरायटी ऑफ क्रॉप से बच्चों, जिसके थ्रू यहाँ पर मैक्सिमम प्रोडक्शन आज के डेट में होता है क्रॉप्स का. ये जो अपना ग्रीन रेवोल्यूशन है बच्चों, या फिर इसमें जो आपके मॉडर्न इनपुट्स की जरूरत थी, इसका यूसेज सबसे पहले फार्मर्स ने किया था पंजाब में, हरियाणा में एंड वेस्टर्न उत्तर प्रदेश में. दीज वर द फर्स्ट पीपल हु वर द फर्स्ट वन टू ट्राई आउट द मॉडर्न फार्मिंग मेथड्स हियर. ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि इन मॉडर्न मेथड्स को आज के डेट में इंडिया के ऑलमोस्ट हर विलेजेस में यूज किया जाता है. और यहाँ पर एक डेटा देखा गया कि अगर ट्रेडिशनल वैरायटी सीड्स को यूज किया जाता था, जो आपके ट्रेडिशनल सीड्स थे, ठीक है, उससे आपका एक लैंड पे प्रोडक्शन कितना हो रहा है, 1300 kg का हो रहा था पर हेक्टेयर. ओके, लेकिन वही अगर वहां पे उसी लैंड पे HYV सीड्स को बोया गया, सो किया गया, तो उससे पता चला कि जितना आपका कल्टिवेशन है, प्रोडक्शन है, दैट इज 3200 kg. तो डेफिनेटली ये आपका अराउंड 3 times बन जाता है ना. तो ये आपको पॉइंट ध्यान में रखना होगा कि HYV सीड्स के यूसेज से मैक्सिमम प्रोडक्शन हो रहा है, मैक्सिमम प्रोडक्शन. दिस इज समथिंग दैट यू गाइस कांट फॉरगेट, राइट. अब अपना सेकंड पॉइंट आता है, विल द लैंड सस्टेन. अब यहां पर आप ये सोचो कि एक तो आपको समझ में आ गया कि पालमपुर में आपका जो स्कोप है फार्मिंग एक्टिविटीज करने का, वो लिमिटेड है बिकॉज ऑफ द लिमिटेड अवेलेबिलिटी ऑफ लैंड. लेकिन उसी लैंड पे हम इतना ज्यादा एक्सर्शन कर रहे हैं, हम यहाँ पर मॉडर्न इनपुट्स को यूज कर रहे हैं, हम पेस्टिसाइड्स फर्टिलाइजर्स को यूज कर रहे हैं, हम यहाँ पर मॉडर्न मशीनरीज को यूज कर रहे हैं, उसके अलावा हम एक ही लैंड पे बहुत सारे क्रॉप्स को ग्रो कर रहे हैं, तो क्या उससे लैंड सस्टेन किया जा सकता है. सो यहाँ पर आप देखो कि साइंटिफिक रिपोर्ट्स के मुकाबले हमें ये पता चलता है, इट हैज बीन इंडिकेटेड दैट मॉडर्न फार्मिंग मेथड्स दे हैव ओवरयूज द नेचुरल रिसोर्स बेस. फॉर एग्जांपल अगर हम फर्टिलाइजर्स की बात करें, पेस्टिसाइड्स की बात करें, सो डेफिनेटली वो यहाँ पर कहीं ना कहीं क्रॉप के क्वालिटी के ऊपर थोड़ा तो उनका इंपैक्ट होता है, और साथ ही साथ वो क्या करते हैं, वाटर को भी थोड़ा पल्यूट कर देते हैं यहाँ पे. और उसके अलावा एक और पॉइंट इंपॉर्टेंट है कि अपना ग्राउंड लेवल जो वाटर का है ना, वो डिक्रीज होता है, क्योंकि यहाँ पर जितना भी आप मैक्सिमम यूसेज करते हो HYV सीड्स ये सब का, वो सब आपके वाटर इंटेंसिव क्रॉप्स होते हैं, तो उसमें आपका क्या होता है, रिक्वायरमेंट होता है पानी का बहुत ज्यादा. तो इसकी वजह से क्या होता है कि लॉस ऑफ सॉइल फर्टिलिटी बिकॉज ऑफ द यूज ऑफ वेरियस इनपुट्स हियर, केमिकल फर्टिलाइजर्स ये सब को यूज करते हुए, डिप्लीशन ऑफ वाटर लेवल भी होता है क्योंकि पानी का रिक्वायरमेंट बहुत ज्यादा होता है, राइट. तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपको याद रखना है. Now, how is land distributed between the farmers here? अब आपने शुरुआत में ही पढ़ा कि 450 families हैं, ठीक है? अब 240 families जो आपके हैं, they are cultivating small plots of land, ठीक है? और आपकी जो 150 families हैं, they are mostly Dalits. उनके पास जरूरी नहीं कि land हो, उनको dependent होना पड़ता था बड़े बड़े farmers पे. तो यहाँ पर आपको एक और बात समझना है, distinction क्या, that there were large farmers as well, there were middle farmers, small farmers and also landless laborers. तो यहाँ पर आपके 60 families थे अराउंड, जिसके पास यू नो दे वर मीडियम एंड लार्ज फार्मर्स, जिनके पास 2 hectare से ज्यादा का लैंड था, और कुछ आपके लार्ज फार्मर्स थे जिनके पास 10 hectare या उससे ज्यादा लैंड था, ठीक है. तो यहाँ पर मैक्सिमम आपके लैंडलेस लेबर्स नहीं तो स्मॉल फार्मर्स ही हुआ करते थे. अब किसी भी लैंड में अगर मैं क्रॉप के ग्रोथ की बात करूँ, तो ये एक प्रोसेस है जो सभी बच्चों को यहाँ पर माइंड में रखना पड़ेगा, राइट. अब यहाँ पर आप देखो कि इंडिया में इन जनरल देखा जाए डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ कल्टिवेटेड एरिया एंड फार्मर्स, तो आप देख सकते हो कि ये आपका जो लाइट कलर है, दैट इज शोइंग द मार्जिनल एंड स्मॉल फार्मर्स, और ये आपका मीडियम एंड लार्ज फार्मर्स की बात हो रही है, ठीक है, मोर देन 2 hectare एंड लेस देन 2 hectare. तो इन जनरल अगर आप देखोगे बच्चों, तो मीडियम एंड लार्ज फार्मर कल्टिवेटेड एरिया कितना है, 55.4% है. लेकिन यहाँ पर जब मैं मीडियम एंड लार्ज फार्मर नंबर्स की बात करूँ, तो 15% ही शेयर है. यानी कि अगर इन जनरल इंडिया की बात की जाए, तो आपके मैक्सिमम फार्मर्स वो किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, दे आर बिलोंगिंग टू द कैटेगरी दैट इज मार्जिनल एंड स्मॉल फार्मर्स, ठीक है. सो आई होप कि यहाँ तक सभी बच्चों को कहानी समझ में आ गई. इसका जो सेकेंड पार्ट है बच्चों, वी विल डू इट सून, सो डोंट वरी, वो भी आपके लिए अपलोड हो जाएगा. सो थैंक यू सो मच. अगर आपको अकेडमी सब्सक्रिप्शन लेना है प्लस हो या आइकॉनिक, प्लीज रिमेंबर माई कोड APRI10, एंड प्लीज डू नॉट फॉरगेट टू लाइक द सेशन, शेयर इट विद योर फ्रेंड्स एज मच एज यू कैन, एंड सब्सक्राइब टू द चैनल. लेट्स क्रैक इट. सी यू गाइस अगेन सून. टिल देन टेक केयर, एंजॉय.